गुड मॉर्निंग सर। क्या गुड मॉर्निंग? कल तुम ऑफिस क्यों गए? 2 दिन से तबीयत ठीक नहीं है। तुम्हें ना वर्दी नहीं, सर्दी की कंपनी में होना चाहिए था। तो ये जो तुम्हारा नाम रखा है ना घर में, राघव काजला, ये साला राघव मेजला होना चाहिए था। ये देखो, संजय दत्त जैसी बॉडी पाली हुई है और ये राजपाल यादव जैसी छोटी छोटी चीखें मार रहा है। सॉरी सर। सॉरी सर। तुम्हारा घर कहाँ है? सर झांसी। झांसी? झांसी नहीं साला, खांसी है तुम्हारा घर जो है। अबे साले नजले, अरे इसको ऑफिस से बाहर निकालो, साले पूरा मुंह खराब कर दिया। बीमारियां, साले बाहर निकल इनसे।